सो गाइज चलो मैं आपको फटाफट शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मैं कई दिन से वीडियो बनाने की सोच रही हूँ बट शेयर नहीं कर पा रही हूँ, तो मैं फटाफट शेयर कर देती हूँ 1 मिनट। सो गाइज हमने सरोजनी नगर से खूब सारी शूट कर पा रही हूँ, और मैं प्रॉपर एक जगह पे बैठ के या फिर बहुत सारा सामान लेके वीडियो शूट करने वाली नहीं हूँ। जो मेरे हाथ में आ रहा है मैं वही आपको दिखाते जाती हूँ। और ये मैंने लगा रखा है, कुछ भी समझ लो। और यहाँ पे जानवी को मैं पेंटिंग सिखा रही हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी आया है एक कॉन्ट्रैक्ट जो कि एनिवर्सरी कॉन्ट्रैक्ट है, और वो डेकोरेशन करना है। यहाँ पे बहुत सारी प्लेटें जो है ना कलर हो रही है। तो चलिए गाइज मैं सरोजनी नगर की चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। कुछ चीज़ें हम लोगों ने अभी वेयर कर रखा है, इस वजह से नहीं वो कर पा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने कम से कम 10 पीसेस जो है इयररिंग्स लिए हैं, 10 पीसेस। और कहाँ पे रखे हैं आप ऐसा मत सोचना कि मैं झूठ बोल रही हूँ, दिखा नहीं रही हूँ, बट चीज़ें काफ़ी दिन हो गया। आई थिंक कितने तारीख को हम गए थे, मुझे तो डेट भी याद नहीं है। तो ये सिल्वर वाली इयररिंग्स जो है मैंने कम से कम 10 पीसेस लिए हैं। सारे शेप लिए हैं, राउंड वाले, सर्कल वाले, और ऐसे और हार्ट शेप बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे थे, तो मैंने सारे ले लिए हैं। एक आपने देखा होगा कि मैं बार्गेनिंग कर रही थी 100 वाला, ये आपका हाइलाइटर के लिए, तो वो हाइलाइटर लिया है। वो सब जो मेरे पास अभी है वो दिखा रही हूँ, और जो नहीं है उसको नहीं दिखा पा रही हूँ, बट मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखा दूँगी। तो ये वीडियो स्पेशली आप ये मत सोचना कि हॉल के लिए मैं शूट कर रही हूँ, बट जो मेरे हाथ में लग रहा है वो मैं दिखा दे रही हूँ। और ये है मेरा आज का ड्रेस लुक। अब मैं आपको गाइस बता दूँ कि यहाँ पे बिल्कुल भी ठंड नहीं पता चली, चाहे वो पूरा दिसंबर निकल गया, चाहे वो जनवरी स्टार्ट है, हमने बिल्कुल भी स्वेटर अप्लाई नहीं किया। बस दिल्ली गए थे, वहाँ पे हमें ठंड पता चली कि हाँ चलो ठंड पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत, तो ऐसा है। और चलिए जो मेरे हाथ में है अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। फर्स्ट तो मैंने आपको दिखा दिया है, तो इसके मैंने जो है 10 पीसेस लिए हैं। 10 मतलब हर तरह के साइजेस, छोटे बड़े हर तरह के साइजेस लिए हैं। नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। और सेकंड जो है हमने 3 पीसेस, व्हाट इज दिस, क्या बोलते हैं इसको, स्पैगेटी, यस। 3 पीसेस स्पैगेटीज लिए हैं, और मतलब 2 एक जैसा लिया है, एक अलग टाइप का लिया है। ये सिस्टर ने लिया है, मेरी छोटी सिस्टर ने लिया है। इस टाइप से थोड़ा सा डिफरेंट डिज़ाइन है, और जो है बैक से थोड़ा सा एक जिग जैग है, क्रॉस टाइप का है। और सो सेकंड वाला जो है मैंने भी ब्लैक लिया है, तो वो इस टाइप से है, और ये काफ़ी अच्छा है। नीचे से मैं आपको दिखा दूँ, ये यहाँ तक आता है, पूरा यहाँ तक आता है। ये काफ़ी अच्छा पैटर्न है इसका, आप देख सकते हो। ये मतलब टी शर्ट की तरह है, ऐसा वियर्ड वाली कोई चीज़ नहीं है। मैं आपको नीचे तक आता है, ये पेट की यहाँ तक आता है, ये इस तरीके से आप देख सकते हो। तो सेकंड मैंने पहना है, और 3 पीसेस लिए हैं। एक ग्रीन कलर का लिया, जानवी दिखाना बेटा, यहाँ से दिखाना, हाँ। तो इसका मैंने और जानवी ने सेम लिया है, और रिया ने थोड़ा सा डिफरेंट लिया है, ब्लैक लिया है, लेकिन उसका पैटर्न थोड़ा चेंज है, इस तरीके से है, नेट का पैटर्न है, बट हम लोगों का होजरी का पैटर्न है। और उसके बाद सेकंड जानवी ने ये कार्गो लिया है, ये थोड़ा सा रफ है, कटा फटा पिटा है। तो ये जो है 200 का मुझे मिला है, काफ़ी अच्छा कार्गो है। नीचे आप देख सकते हैं ऐसा रबड़ का पैटर्न दिया हुआ है, बहुत अच्छा। और जो कि ये 300 या ऐसे कुछ बोला था हमने, बार्गेनिंग करी। आप सबको पता है, अगर आप सरोजनी नगर जाते हो, अगर आप बार्गेनिंग नहीं करते हो तो फिर बेकार है। और उसके बाद जो हम जानवी ने लिया है ये वाला टॉप, जो कि जानवी को बहुत पसंद था, मुझे भी ये टॉप बहुत पसंद था, बट मुझे आया नहीं। और आप लोगों के साथ मैंने जो है मेन मार्केट का ब्लॉग ऑलरेडी शेयर कर रखा है, तो इसके लिए आप मत बोलना कि शेयर नहीं किया है। उसके बाद ये वाला स्पार्कली वाला जो है नेल पेंट लिया है, और मैंने ऑनलाइन पर्दा आपको शेयर कर दिया है। और ऑनलाइन हमने 6 पीसेस जो है आई लेसेस मंगाए हैं, आई लेंस मंगाए हैं, और वहाँ से जो है हमने आई लेसेस वगैरह परचेज किए, आई लेसेस के ग्लू परचेज किए हैं। वो सब मैं आपको शेयर कर देती हूँ, ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे कि फिर शेयर नहीं किया। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। ये एक हेलो किटी लिया था, जो कि सरोजनी नगर में बहुत सस्ता मिला था, ऑनलाइन भी मैंने देखा। तो हम सब मेकअप करते हैं, इसलिए सारे ब्रशेस इधर उधर हो गए, इसमें मिक्स हो गया कुछ,
तो इसको मैं हटा देती हूँ। तो ये है हेलो किटी जो कि ऑनलाइन 150 या 149 का है। तो ये जो है सरोजनी नगर में मुझे ओनली 100 रुपीज़ का मिला है। और ये वाले मैं ज़रूर आपके साथ सारे ईयरिंग्स शेयर करूँगी, ऐसा नहीं कि मैंने नहीं ख़रीदा है। उसके बाद ये हुड्डा ब्यूटी का एक कलर लिया है जो कि बहुत प्यारा है। उसके बाद ये 100 रुपीज़ का एक मस्करा लिया है जो कि बहुत अच्छा है। इसकी ये वाले मस्करा जो है बहुत अच्छे होते हैं। इससे आईलैशेस भी कर्ल हो जाते हैं और रिमूव के लिए मेकअप रिमूवर की ज़रूरत नहीं पड़ती और वो पानी से ही रिमूव हो जाता है। तो ये इसकी बहुत अच्छी खासियत है। और कई सारे शेड लिपस्टिक लिए हैं। ये एक पेंसिल लिया है जो कि स्किन कलर का है, बहुत प्यारा कलर है। इसको आप चाहे तो लिप्स पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं दिखा देती हूँ आपको, ऐसा कुछ शेड है इस टाइप से, तो बहुत ही प्यारा शेड है ये गाइस। लिप्स पे बहुत अच्छा शेड आता है। तो ये 20 रुपीज़ का था। उसके बाद एक ये लिपस्टिक और ली थी जो कि रेड कलर की है, आप देख सकते हैं। तो हम लोगों ने अप्लाई कर रखा है तो इसलिए ऐसा दिख रहा है आपको। तो ये है। और एक ये लिया था जो कि 50 रुपीज़ का मिला था मुझे। और ये वाला जो है पैलेट है जो कि हाइलाइटर पैलेट है। और उसने 250 बोला था बट 100 रुपीज़ मैंने, आपने शायद मेरे ब्लॉग में देखा ही होगा, मैंने 100 रुपीज़ लगाया तो वो ये वाला था। तो ये 100 रुपीज़ में मुझे मिल गया है। सो गाइस आई लेसेस वगैरह भी थे, आई लेंस भी है, वो सब जो है अनबॉक्सिंग हो चुके हैं। तो मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। आप लोग प्लीज़ बुरा मत मानना और ये भी मत बोलना कि फ़ेक है, क्योंकि मुझे फ़ेक शब्द सुनना बहुत बुरा लगता है। और कुछ भी फ़ेक नहीं है। और एक्चुअली शॉपिंग जो है हम खुद के लिए किया है, किसी को दिखाने के लिए नहीं किया है। बट अब ब्लॉग है तो फिर कुछ ना कुछ चीज़ें जब आती है तो आप सबको पता वो शेयर हो ही जाती है, अपने आप ही शेयर करने का मन करता है आप लोगों के साथ। तो बस यही है। तो आज का वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना गाइस। और हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। कैसे हो? और कई दिन से मैं अपना सरोजनी नगर का शॉपिंग हॉल शेयर करना चाहती थी आप लोगों के साथ, बट मुझे टाइम नहीं मिला था। एक्चुअली मैं ट्रैवल में बिज़ी थी, बहुत ज़्यादा बिज़ी थी। और अभी सिर्फ 1 डेज़ के लिए मैं वापस आई हूँ और फिर हम कहीं जाने वाले ट्रैवल के लिए, तो इसकी वजह से टाइमिंग नहीं मिल पा रही थी। तो बहुत मुश्किल से आज टाइमिंग निकाली है मैंने सोचा कि मैं एक दिन के लिए हूँ तो फटाफट आप लोगों के साथ अपना सरोजनी नगर शॉपिंग हॉल वीडियो जो है शेयर कर देती हूँ, उसके बाद जाती हूँ। और ये मैंने ऑनलाइन मंगाया है, बहुत ही प्यारा शेड है। और कहाँ से मंगाया है वो भी मैं बहुत जल्दी आपको बता दूंगी। वैसे तो ये मैं शायद अमेज़ोन से मंगाया है, अमेज़ोन से बहुत सारे प्रोडक्ट मंगाए थे मैंने, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। अमेज़ोन से लिपस्टिक मंगाई है और ये क्यूट से कॉटन के पर्दे मंगाए हैं जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है, रेड कलर का। ये एक्चुअली मैंने किचन के लिए मंगाया है, बहुत बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। मैं आपको लाइट ऑन करके दिखाती हूँ, 1 मिनट। तो मैंने जो है लिविंग रूम का सारा लाइट जला दिया है। अब आप देखो कितना क्यूट लग रहा है ये पर्दा। मेरे किचन में जो है 4 चांद लग गया है। और यहाँ पे मैंने अभी न्यूज़पेपर लगाए हैं, इसको भी मैं बहुत जल्दी पर्दे डिज़ाइन करवा रही हूँ, थोड़ा सा टाइम नहीं मिल रही हूँ। और इस रूम को थोड़ा सा मैंने यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा बिस्तर वगैरह बनाया है, क्योंकि थोड़ा टाइम के लिए बैठने के लिए कि। और ये है मेरा आज का मेकअप लुक। तो कैसा लग रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इस तरीके से मैंने हेयर स्टाइल किया है और मैंने क्रॉप टॉप ये जो है स्वेटर डाला है, स्वेटर नहीं डाला। मैं आपको बता दूं पूरी जो है दिसंबर निकल गया, अब आधी जनवरी स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे बिल्कुल भी हमें ठंड नहीं पता चला कि ठंड भी पड़ा है। मैं इसको बंद कर देती हूँ। अभी ये रूम थोड़ा सा फैला है तो यहाँ पे ठंडी का बिल्कुल नामो निशान नहीं था, क्योंकि अब चलो मैं आप लोगों के साथ थोड़ी सी शॉपिंग शेयर कर देती हूँ, नहीं तो आप लोग कहोगे कि मैंने शॉपिंग शेयर नहीं की है।